Hello guys, welcome back to my channel. This is my society's view. So beautiful, beauty, beauty, pretty little baby. Um, and this is my room. I know it's a bit messy, but and this is वो अंकल को माइंड मत करना, मतलब वो निकले तो सॉरी। हमारे सोसाइटी में जाता तो निकलते ही रहता था, पता नहीं क्यों। छोड़, लेट्स सी द व्यू। एंड आपको सबसे बढ़िया चीज़ दिखाऊं क्या मैं? विल बी मतलब अच्छा अच्छा देखो, हमारी बिल्डिंग 3rd फ्लोर है ना, वहाँ मेरी फ्रेंड्स चीकू रहती है। इसका नाम स्प्रूहा है, बट हम उसको चीकू बुलाते हैं। तो स्विमिंग पूल देखा हमारा, वो जो ब्लू कलर का हो रहा है ना, वो हमारा स्विमिंग पूल है। एंड हमारे पास आई थिंक सो पाइन ट्रीज है। एंड मेक श्योर टू सब्सक्राइब। ओके, बाय। नेक्स्ट टाइम इट्स mint and jisoo. Yo.